गाइस वेलकम बैक टू माई चैनल। आई एम पूजा मिश्रा। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो आज का जो ब्लॉग होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग, क्योंकि दिवाली ख़त्म हो चुकी है। दिवाली हमारी भी बहुत अच्छी गई। आई होप आप लोग की भी बहुत ही अच्छी दिवाली गई होगी। तो आज का जो ब्लॉग होने वाला है, वीकेंड पे संडे हम लोग जा रहे हैं उन्नई माता मंदिर। और हमेशा ऐसा होता है कि जब भी हम लोग घूमने जाते हैं तो मौसम बहुत ही ख़राब हो जाता है, पूरे बादल उदल हो जाते हैं, बारिश हो जाती है, सबकी तबीयत खराब, खासकर मेरे हस्बैंड की तो बिल्कुल ही तबीयत ख़राब हो जाती है। फिर भी हम लोग घूमने जाते हैं, सोचते हैं कि चलो थोड़ा वेदर अच्छा हो, लेकिन वेदर तो ठीक है पर बारिश ना हो। जैसे बादल उदल होते हैं, हल्की फुल्की ठंडी ठंडी हवा चलती है तो वो अच्छा लगता है। पर यहाँ तो कुछ और ही हो रहा है। और ठंड बिल्कुल भी यहाँ नहीं है। पता नहीं कब ठंड यहाँ आएगी। थोड़ी बहुत तो होती है ठंड, तो उतनी भी होती है तो आ जाता, क्योंकि आप देख सकते हो मेरे फेस पे कितना पसीना हुआ रखा है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग से लेके आपको पूरे एंड तक आपको मेरी जर्नी यहाँ पे देखने को मिलेगी, और बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली वीडियो। तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना और भी वीडियो देखने के लिए। ऐसे तो मैं काफ़ी दिन बाद ब्लॉग वगैरह शूट कर रही हूँ। अभी मेरे पास पुराना एक ब्लॉग पड़ा हुआ है स्टैचू ऑफ यूनिटी का, उसको मैं डालूँगी जल्द से जल्द। शायद इससे पहले उसी को डाल दूँ, तो आप देखना और ढेर सारा प्यार देना। और क्या बोलूँ मैं चलो। ले बेटा देता हूँ। हाँ, अब हम सब गाड़ी में बैठ गए थे। फिर हम लोग पेट्रोल टंकी के पास गए। अपने में बात ही कर रहे थे कि ये गाड़ी डीजल की है, लेकिन हमने गलती से पेट्रोल डलवा लिया। हमें बिल्कुल भी आइडिया नहीं था, सिर्फ भैया को पता था। तो फिर हम लोग थोड़े दूर गए, उसके बाद फिर गाड़ी बंद हो गई हमारी, फिर साइड में लगाना पड़ा। फिर भैया ने अपने फ्रेंड से कार मांगा, फिर हम लोग वहाँ से गए। फिर साइड में हम लोग खड़ा करके थोड़ा बहुत नाश्ता वगैरह, क्योंकि हम लोग सुबह के 8 बजे ही निकले थे, इस वजह से हमने कुछ भी नहीं खाया था। एक तो संडे था, संडे के अक्सर लोग लेट से ही सो के उठते हैं, तो ऐसा था। फिर खा के हम लोग गाड़ी में बैठे, तो हमारी लिपस्टिक बिल्कुल मिट चुकी थी। खाने के बाद लिपस्टिक बिल्कुल ही निकल जाती है। फिर हम लिपस्टिक वगैरह थोड़ा बहुत मेकअप किया। फिर इन लोगों को थोड़ा दूर पे जाने के बाद इन लोगों को चाय पीनी थी। फिर चाय के लिए हम लोग रुके। फिर वहां हमने बड़ा पाव ट्राई किया, दाबेली ट्राई किया। अच्छा था, टेस्टी था, लेकिन थोड़ा मीठा, क्योंकि गुजरात में हो तो आपको तो मीठा खाना ही पड़ेगा। फिर वहां जैसे ही हम लोग पहुंचे, वैसे ही बिट्टी को इनको चश्मा लेनी थी। ये आपको सूरत से पड़ेगा 80 किलोमीटर और नवसारी से आपको 40 किलोमीटर पड़ेगा। मतलब हमारा मैक्सिमम, मतलब अगर हमारी गाड़ी खराब नहीं हुई रहती तो हम लोग 2 घंटे में पहुंच जाते, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। और इस मंदिर की एक खासियत है, ये बहुत ही प्राकृतिक मंदिर है, क्योंकि यहाँ पे आपको पानी जो झरना है, वो नदी के पानी वो गर्म मिलता है, वो भी 56 डिग्री। मतलब आप नॉर्मली नहा सकते हो। मैंने तो पैर डाला था, ऐसे जैसे लग रहा था कि जल जाएगा, वैसा टाइप का था। लेकिन यहाँ पे बहुत ही शुद्ध और स्वस्थ, जो भी कहा जाता है कि एक बार नहाते हैं वो रोग से स्वस्थ हो जाते हैं, मतलब निरोग हो जाते हैं, ऐसा कुछ माना जाता है वहां पे। और इसकी जो कहानी है वो इस तरीके की है। कहा जाता है कि भगवान श्री राम और लक्ष्मण जी और सीता मैया जब वनवास के टाइम पे एक आश्रम में गए थे, जहाँ ऋषि मुनि सरभंग ऋषि मिले थे, जो कि रोगी थे, फिर भी निस्वार्थ के साथ इनकी सेवा की, जिससे प्रसन्न होकर श्री राम ने इनके लिए एक झरना, मतलब कुंड प्रकट किया पृथ्वी पे, जिसमें गर्म पानी आता है। वहां स्नान करने के बाद ये स्वस्थ हो गए थे। तो इस वजह से यहाँ पे मैं आपको वीडियो में भी दिखा रही हूँ, अभी तक वो गड्ढा दिख रहा है जहाँ से पानी निकलता है, एकदम प्राचीन है। और यहाँ पे आपको खाने पीने की काफी कुछ स्टॉल वगैरह भी मिल जाएगा, हर चीज की सुविधा है। और यहाँ पे नवरात्रि और चैत मास में काफी भीड़ लगता है, मतलब मेला लगा रहता है, तो आप उस टाइम भी जा सकते हो। लेकिन हम दोपहर में पहुंचे तो भीड़ बिल्कुल भी नहीं थी। फिर हमें आइडिया लगा कि हम लोग काफी पहले पहुंच गए हैं, काफी जल्दी दर्शन भी हो गए, तो क्यों ना कहीं और घूमने जाए। तो हमें पता चला कि पास में एक वाटरफॉल है, तो फिर वहां हम चले गए। उन्नई माता से ये वाटरफॉल आपको 30 से 35 किलोमीटर है, तो हमारे पास टाइम काफ़ी अच्छा था। तो अब हम लोग वाटरफॉल आए हैं उन्नई माता का दर्शन करके। अभी देखते हैं फर्स्ट टाइम कैसा है, देखने के बाद पता चलेगा। ऐसे अभी चलने के बाद तो लग रहा था बहुत कम लोग आए हैं यहाँ पे। हाय दोस्तों, हम लोग जा रहे हैं वाटरफॉल वाटरफॉल फूल। फिलहाल जितना एंजॉय करना है कर लीजिए, अमरूद का पेड़ मिलेगा आगे। अभी यहाँ रास्ते में कोई है भी नहीं सिवाय हमारे ये बांदर और गए हैं कुकुर। कबूतर लोग अभी आगे, एक कबूतर दिखते दिखे। दोनों बांदर और कबूतर आगे गए हैं। यहाँ गाइस मछली है नीचे, पकड़ के दिखाएं क्या? अरे यार
हाँ दिख तो रहा है। अरे यहाँ कहीं भी सांप हो सकता है, भागो क्या। आगे चलते चलते हमें ये लेडीज लोग दिखी फ्रूट बेचते हुए, तो हमने अमरूद खरीदे क्योंकि अमरूद बहुत ही सस्ते यहाँ मिल रहे थे। फिर हम लोग आगे थोड़ा बहुत चलते गए तो यहाँ पे एक स्टॉल दिखा खाने का, लेकिन यहाँ कुछ भी नहीं था यहाँ पे, क्योंकि हम लोग गलत टाइम पे ही आए थे। यहाँ पे मानसून के टाइम में बहुत ही भीड़ होती है। अभी 2 दिन पहले बारिश हुई सूरत में, तो इस वजह से थोड़ा बहुत वाटरफॉल देखने को मिल गया। नहीं तो रियल में तो यही होता था कि वाटरफॉल मानसून में जैसे बारिश होगी तभी तो पहाड़ से पानी ऐसे निकलेंगे, तो उसके बाद अच्छा दिखता है। तो फिर 1 घंटे हम वहाँ रुके, फोटो शूट वगैरह कराया, और बहुत ही खूबसूरत नज़ारा लग रहा था कि पहाड़ भी था और फिर बादल भी हुए थे। तो आप देख सकते हो कितना प्यारा सीन लग रहा है। मेरा रिव्यू तो यही रहेगा, आप एक बार जरूर इस वाटरफॉल आना। काफ़ी अच्छा सीन भी है, फोटोशूट भी बहुत ही अच्छी आएगी आपकी यहाँ पे, और काफ़ी अच्छा रहा हमारा ट्रिप। फिर हम लोग शाम काफ़ी हो चुकी थी तो हमें थोड़े बहुत स्नैक्स खा रहे थे। फिर वहाँ पास में हम लोग भजिया और चाय पे, और दैट्स इट। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब।